हेलो, केम छो दोस्तों। मैं सिग्नेश आप सभी का स्वागत करता हूँ लॉन्ग टाइम के बाद। मैं बिजी था इसलिए आपके लिए बहुत सारी वीडियो नहीं बना पाया दोस्तों, इसलिए मैं आप सबको सॉरी कहता हूँ, माफ़ कीजिए। और मैं शॉर्ट में कल मैं आपको प्रोग्रेस बता देता हूँ। मेरी एपीआई मेरी लग गई है जो इस सीज़न में बीट करेगा। इस पे ने गर्मी में भी 100 एज दिए। 100 में से अभी 4 बेबी निकले हैं और 2 एज है। मुझे लगता है कि और भी बेबी निकलेंगे, मगर अब देखते हैं कि क्या होता है। और दोस्तों आपको और बात बता दे, ये मेरी 3 बेबी थे। एक कंडम बेबी था, सब ठीक लग रहा है। ये दोनों मेरे हैं, एक कंडम बेबी है। दोस्तों और मेरा ये ग्रीन पैरट, तो इंडियन पैरट कहलाता है, फीमेल। सब ठीक है, हेल्दी। आप देख सकते हो उसकी बॉडी कितनी हेल्दी है। मैं उसके लिए अब नया न्यू केज लेके आऊँगा। एक केज इसको छोटा पड़ रहा है। ओके दोस्तों, इसमें मैं आपको बेबी दिखाऊँ तो बेबी नहीं दिख रहा है, अंधेरा है। और मैं फिर चार्ज करना भूल गया और आप सबको बताना था कि अब आप सब मटकियाँ लगा दो। अब मौसम बढ़िया हो गया है, गर्मी चली गई है, तब अब मटकियाँ या बॉस लगा सकते